हाय एवरीवन, क्या हाल चाल आप लोगों का। आज मैं अनबॉक्सिंग करूंगा। ये है Casio का CityCat 2550 का कीबोर्ड। ये मुझे आज मिल गया, तो इसके मैं चैनल धीरे धीरे ओपन कर रहा हूँ। और ओपन करने से पहले आप लोगों के पास छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो चैनल को। और जो ब्लॉग वाला पेज है उस पर प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, प्लीज़। सॉरी, ब्लॉग वाला पेज को फॉलो कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है, क्योंकि इस चैनल पर मैं ब्लॉग डालता हूँ उसी। ठीक है, इसका मैं ओपन करता हूँ। इसका जो नेम है यामा Casio CityCat 2550। ये बहुत अच्छा कीबोर्ड है। ये वाला प्रोडक्ट मैंने पहले भी यूज़ किया था, तो फिर भी न्यू खरीदा क्योंकि थोड़ा अच्छा है और साउंड क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छा है। ये मेरे स्टूडियो के लिए मैं खरीदा अभी। तो चलो देखते हैं कैसा है। पैकेजिंग तो ओपन कर रहा हूँ धीरे धीरे। इस पर ओपन करने के लिए यहाँ पर ओपन करना होगा। देखिए, कैशियो का भी है। तो मे भी आप सब्सक्राइब कर दिया हो, तो जो जो सब्सक्राइब नहीं किया अभी प्लीज सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। इसको ओपन करने में टाइम लगता है क्योंकि पैकेजिंग बहुत तगड़ा है। ओके ओके, इसका वारंटी में 1 ईयर का है और अच्छा कीबोर्ड है। आप लोगों को मैं जो कीबोर्ड प्ले करते हैं सजेस्ट करूँगा ये कीबोर्ड लेने के लिए। ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, फिर भी मैं बोल रहा हूँ बहुत अच्छा कीबोर्ड है, ब्रांडेड कंपनी भी है, ठीक है। तो आप यूज़ कर सकते हैं इस कीबोर्ड को, जो कीबोर्ड प्ले करना पसंद करते हैं, ठीक है। ओपन हो गया। इसको यहाँ पर करना है, ठीक है। मैं धीरे धीरे कर रहा हूँ अभी। देखिए ब्लॉग, पूरा ब्लॉग देखिए, ठीक है। ओपन करने के लिए निकल जाए मेरे दोस्त, इतना क्यों। ओके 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 ओके, रुक जाओ ब्रदर। वाओ, जस्ट ऑसम। इसको फास्ट रिमूव करना होगा। इसको मैं निकाल दिया और देखते हैं कैसा है। ये है यामा का कीबोर्ड और क्या है इसमें देखते हैं। देखिए, ये है यामा का CityCat 2550 का कीबोर्ड। वाह, जस्ट ऑसम लुकिंग। ये मैं खरीदा। इसमें बॉक्स में और जो चीज है, ये बुक है। बुक का मतलब ये मैनुअल्स है और सिटी के प्रोडक्ट का। और ये जो है और एक चीज है, दिखा देता हूँ आपको। ये है पावर केबल। मीन कीबोर्ड के पावर करने के पावर देते हैं ये। इसका एक एडाप्टर मिल रहा है इसमें, और कुछ नहीं है, जस्ट एडाप्टर। और ये, हाँ, ये है प्रोडक्ट, ठीक है। सॉरी, निकाल गया, कोई बात नहीं, ठीक है। थैंक यू सो मच। ब्लॉग को यहाँ पर ख़त्म कर रहा हूँ। थैंक यू। तो सब्सक्राइब कर दो और टेक केयर, बाय बाय।